हेलो गाइस, तो कैसे हो आप लोग। चलिए फिर से स्टार्ट करते हैं एक न्यू गेम और न्यू चैलेंज। इस गेम का रूल को आप सबको पता है, लेकिन मैं और एक रूल बनाने वाला हूँ अभी, और मैं बना चुका हूँ। मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। इस गेम का रूल है कि जो भी गैजेट व सुपर पावर जो भी है इसमें गेम में, कुछ भी यूज़ ना करके हम कितनी देर तक खुद के दम पर चल सकते हैं। तो अभी तक चलते हैं। और मैं इस गेम को पहले कितने बार भी खेल चुका हूँ, लेकिन अभी बड़े होने के बाद तो सब पबजी फ्री फायर ये सब भी खेलने में लग चुके हैं। इसलिए इस गेम को मैंने कभी से या 6-7 साल से खेला नहीं है इसलिए। लेकिन मैं अभी इस गेम को स्टार्ट करने वाला हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं इस गेम को। गाइस, मैं इसे 2x में कर चुका हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो आपको ओरिजिनल सब कुछ दिखाऊंगा। तो चलो, यहीं पे ख़त्म हुआ हमारा गेम। 58,317 स्कोर हुआ है अपना।